हाँ जी दोस्तों, अपने ट्रैक्टर तैयार में खड़ा है तो हम अपने लेके जाएंगे इसको। दोनों ट्रालियां खोलने देख सकते हो तुम कि आप इस ट्रैक्टर में उधरली साइड लेके जाएंगे। आप चल पैने इतों तो वीडियो में लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दियो तो अपने चैनल में सब्सक्राइब जरूर करो ताकि हर एक वीडियो आने वाली छोटे तक पहुंच सके। हाँ जी गाइस, असं लेके आ रहे थे ट्रैक्टर तो गलती है अपने तो इस दलदल चला जा चुके हैं, लेकिन आप कोशिश करेंगे इन्हें बाहर करने की। हाँ जी दोस्तों, अपना ट्रैक्टर बिल्कुल पूरी तरीके फस चुके हैं तो आप इन कढ़ने पहला तो न्यू होल लैंड ट्रैक्टर का यूज़ करा हो सकता भी निकल गए। बाकी फिर आप जिस भी बुलानी पड़ेगी अपन जो ना निकले तो लेकिन आप थोड़ी कोशिश यूज़ कर सकते हैं। कौन ये कल्ला आप स्कॉर्पियो यूज़ करांगे कटन तो वीडियो ने एंड तक जरूर देखो सारे जने। थार का यूज़ करेंगे टोचन वास्ते।
ਨਿਕਲਣ 'ਚ ਨਾਕਾਮ ਰਿਹਾ ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣੀ ਪਊਗੀ JCB ਤੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣ JCB ਬੁਲਾ ਕੇ ਲਿਆਵਾਂਗੇ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸਕਿਪ ਨਾ ਕਰਿਓ। ट्रैक्टर में साइड च लेने क्योंकि जी आप गल बनानी सी बनी गड्डी भी साइड लो देने ला देने आप तो आप JCB में लेके आ सकते हैं। हम आप अपना ट्रैक्टर कटाएंगे।
ट्राली में आप धक्का ला के ट्रैक्टर देखो बाहर कढ़ चुके हैं। हम आप देख रहे हैं कोशिश करके ट्रैक्टर निकल गया। का अपना ट्रैक्टर निकल के तैयार हो चुके हैं। अपना ट्रैक्टर बिल्कुल बाहर आ चुके हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दो तो अपने गेमिंग वीडियो दीप चैनल को सबसक्राइब जरूर करो ताकि आने वाली हर एक वीडियो थोड़े तक जरूर पहुँचे। तो आप इस ट्राली को इंदी जगह से छड़ के आवांगे। इन मोड़ने की दिक्कत ही बहुत होती है, डबल ट्रॉली है इस करके। ट्रॉली बैग बहुत अच्छी लगेगी। ते वीडियो एंड हो चुकी है। ते वीडियो ने देखने नहीं अगला पार्ट जरूर देखो।